आज की डीएमपी क्लास सेकंड है और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आज का सेकंड पार्ट हम स्टार्ट करेंगे जिसमें कुछ इंट्रोडक्शन होगा। तो आज हम लोग देखते हैं कि एक डीएमपी प्रिंटर में क्या क्या चीज़ें लगी होती हैं, उसके बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले जो है हमने बात की थी पहले वीडियो में ट्रैक्टर फीड की। आज सेकंड वीडियो है तो ट्रैक्टर फीड से ही स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हमारे पास यूनिट जो है वो ट्रैक्टर फीड यूनिट है, ठीक है। अब इस ट्रैक्टर फीड यूनिट के पास ये आप देख पा रहे हैं कि उस तरफ से अगर हम देखते हैं तो ये जो हमारे पास लीवर दिख रहा, इधर आइए, ये जो लीवर दिख रहा, तो ये लीवर को हम कहते हैं रिलीज लीवर, ठीक है। तो ये रिलीज लीवर होता है। अगर हम इसको अप स्टेट में ले जाते हैं तो हम कंटिन्यू सीट जब यूज़ करेंगे तब, और अगर इसको डाउन स्टेट में ले जाते हैं तो इसका गियर कॉम्बिनेशन जो होता है वो हमारी जो मेन मोटर है उस मेन मोटर से कनेक्शन होता है इसका। लेकिन ये जो वाइट वाला गियर दिख रहा है आपको, ये वाइट वाला, ये ट्रैक्टर फीड यूनिट का है और वो देखिए अलग हो गया उससे, ठीक है। तो इस तरीके से लीवर क्या करता है, एक बार कनेक्शन बनाता है गियर के साथ और एक बार कनेक्शन नहीं बनाने देता है, किसको, ट्रैक्टर फीड को, ठीक है। तो ये हमारे पास रिलीज लीवर हो गया, ठीक है। अब इस रिलीज लीवर के बाद यहाँ पर मेरे पास एक और लीवर है, ये देख रहे हैं आप यहाँ पे, ये देखिए, ये आप डाउन कर रहे हैं, ये लीवर, इस लीवर को क्या कहते हैं, ये लीवर जो है मेरे पास ये प्लेटेन गैप एडजस्ट लीवर है। इसका नाम क्यों पड़ा प्लेटेन गैप एडजस्ट लीवर, आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे, ये ब्लैक कलर का ये जो रोलर दिख रहा है आपको, ये अंदर, ये इसे कहते हैं प्लेटेन रोलर, ठीक है। ये प्लेटेन रोलर है और प्लेटेन रोलर जो होता है उसके गैप को इस लीवर के द्वारा क्या किया जाता है, कम ज़्यादा किया जाता है। ये हमारे पास हेड है यहाँ पे, तो आप गौर से अगर देखेंगे तो आपको ये हेड कुछ घूमता हुआ नज़र आएगा आगे पीछे, ठीक है, इसमें मोशन नज़र आएगा। तो ये क्या होता है कि हेड आगे और पीछे जब ज़रूरत हो हमको तब हमें ये लीवर का यूज़ करना पड़ता है। और इस लीवर के हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हेड और जो मेरा ये प्लेटेन रोलर है, ये प्लेटेन रोलर, इस रोलर और इस हेड के बीच के गैप को कम ज़्यादा हम कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से हमने देख लिया। थोड़ा सा इधर आएंगे, इस लीवर के बारे में एक और चीज़ कुछ बताएं। तो देखिए ये लीवर तो है, लेकिन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर ये देखिए सेंसर है। तो ये सेंसर कौन सा सेंसर है, तो ये प्लेटेन गैप सेंसर है। जो प्लेटेन गैप जब हम एडजस्ट करते हैं, जैसे कि हम अप डाउन करते हैं, देखिए तो ये सेंसर से रिलीज़ हो गया और यहाँ पर अगर हम ऊपर ले जाते हैं तो देखिए सेंसर से टच होता है। तो इस प्रकार से ये इन्फॉर्मेशन देता है कि हमने जो भी एडजस्टमेंट किया है वो हमारे मदरबोर्ड, जो कि प्रिंटर का मदरबोर्ड होता है, उसको पता चलता है। इसी तरीके का सेंसर मेरा एक और लगा होता है। तो यहाँ पर देखिए, जो अभी हमने आपको बताया, यहाँ पर रिलीज लीवर है मेरे पास। तो रिलीज लीवर जब हम एडजस्ट करते हैं, अप और डाउन करते हैं, तो इसके लिए भी देखिए यहाँ पर, ये देखिए, ये एक सेंसर है, आपको दिख रहा, ये सेंसर है। और इस सेंसर को देखिएगा, जब हम लीवर को डाउन करेंगे तो इसका स्टेट बदल जाता है और जब अप करते हैं तो इसका स्टेट चेंज हो जाता है। तो ये दोनों सेंसर जो हैं वो इन दोनों लीवर पे, रिलीज लीवर पे और जो हमारे पास अभी हमने आपको बताया था, उन दोनों पर लगे हुए हैं। जैसे ही हम इस लीवर को यूज़ करते हैं, सेंसर जो है, ये मेरा मदरबोर्ड है, ये देखिए, ये मदरबोर्ड है। इस मदरबोर्ड को वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है सेंसर कि वो किस मोड में लगा हुआ है, ठीक है। थैंक यू।